अगर आप एक बिजी होमओनर हैं, तो आपको हर चीज की सफाई के लिए एक शॉर्टकट चाहिए। ये सिलिकॉन ग्लव्स आपके नए बेस्ट फ्रेंड हैं। देखिए कैसे। बर्तन मांजिए, गाड़ी धोइए, अपने पेट्स को ग्रूम कीजिए। ये सिलिकॉन ग्लव्स सब संभाल लेंगे। इनमें लगे स्क्रबर्स जमी हुई गंदगी को झट से साफ करते हैं, लेकिन डेलिकेट सर्फेसेस पर भी नरम रहते हैं। अब ना बदबूदार स्पॉन्जेस और ना ही डिस्पोजेबल चीजों पर पैसा बर्बाद। इसके अलावा ये मजबूत, रियूजेबल और साफ करने में बहुत आसान है। गंदगी से छुटकारा पाने के लिए तैयार है? अपनी जोड़ी उठाइए और सफाई को सिंपल, फास्ट और थोड़ा फन बनाइए।